दोस्तों बॉट ने रिसेंटली लॉन्च किया अपने न्यू TWS बॉट निर्वाणा IV Pro, जिनकी लुक्स एंड बिल्ड क्वालिटी दोनों ही काफी अच्छी है। काफी प्रीमियम लगते हैं ये ईयरबड्स। अच्छी साउंड क्वालिटी के लिए इसमें हमें जो है ड्यूअल ड्राइवर्स दिए हैं 11+6 mm के, और साथ में एल्डेक कोडेक डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है, जिसको को ट्यून किया है इंडियन फिल्म मेकर इम्तियाज अली ने। साथ में डॉल्बी हेड ट्रैकिंग का भी सपोर्ट मिलता है, और ANC को ट्यून की है टेक्निकल गुरुजी ने, जो कि अप टू 52 dB का है। ड्यूअल डिवाइस पेयरिंग, 6 माइक्स और 50 ms की हमें इसमें लो लेटेंसी का सपोर्ट मिलता है। बैटरी बैकअप 50 आवर्स का हमें इसमें मिल जाता है। लॉन्च प्राइस है इसका 4999। आपको ईयरबड्स कैसे लगे मुझे कमेंट्स में बताएं। बाकी ऐसी और टेक अपडेट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।